Dr. Vijayalakshmi and Dr. I always call her by her sister's name, but today I'll call her by her name, Dr. Unmika. And each and every person present here, but most of all, the students, because you are the generation which is going to build the nation in the coming years. I'm honored, I'm delighted, I'm privileged that two of the people who enjoy tremendous respect and admiration in my eyes, which is Dr. Vijayalakshmi, though I have just met her once, but the kind of work I have seen her do, the kind of energy she has, and the kind of woman she is, and of course, Unmekha, though she's your principal, I'll address her by name. She has been my teammate. She has played under me. And I've always thought of her as a great team member. And I was fortunate enough to have a player like her who only played for the team. I'll request everybody to please switch off the phones. Yeah? Okay. Now, as I start, the first thing I believe is dream, because only those who dream, they can come true. In other words, if you want to be just an observant of a race, then other people will run in front of you. They might win or lose, but only those who run have a chance of winning. And when I say winning, it is not in terms of coming first or second, but the joy of sheer participation, the joy of having done something for your own self, not for somebody else, is beyond words. So when I started playing cricket, everybody, I was good in all the sports, but I was passionate about cricket. And there were so many people telling my parents, let her not do this, why cricket? Cricket, if she plays, she might break her hand, she might break her leg. And then my father asked me, what is it that you want to do? I was fortunate to have such parents. Some of you could be from families where there could be financial restrictions, there could be social restrictions because of which you may not be able to actually pursue your dream. But I will say, don't do that mistake. Because at your age, it is so important to one, dream, two, pursue your dream, and three, make sure that you go in the same direction of your dreams. Because you would have realized that if a table is laid in front of you, and say you like gulab jamun, but somebody makes you eat banana, you're not gonna enjoy it. You only will keep looking at gulab jamun. So same in life or dreams. So whatever you like, whatever you are passionate about, that is where your best energies come. And when your best energies come, the result naturally follow. So I do not know the personal circumstances each one of you might be going through, but I would say the generation that I see in front of me is very energetic, is very outspoken, is very communicative. They should ensure that they do what they like doing. I'm not saying in terms of they like going for a movie, so they go for a movie. No. I'm talking in terms of personal milestones. Say you like dancing, so you'll be best in dancing, right? You like writing or you like doing something else. So living with passion is what I've learned in life. I have always lived my life with passion. I've always given 100% to whatever I do. But you people are in such an atmosphere
in such a educational institute where there are women like Dr. Vijayalakshmi and Dr. again I have to say Dr. okay Unvita, who themselves are working towards it. And I am not saying this to be politically correct. I am saying this from the bottom of my heart, that I wish I had such people around me when I played or later on in life. But even though I didn't have anyone, I still went on dreaming. I still went on doing what I wanted to do. And I can proudly say that I have always made my dreams come true. So I would only say that when it comes to other aspects of personalities, apart from the career option that you have, especially female, they might face certain problems which they may not want to speak about. But I would say communication is such a big thing that you have to communicate your problems, whatever it could be. It could be sexual problems, it could be mental harassment problems, it could be social problems. Why girls, even boys today, you know, we hear of so many boys who are ill-treated or mistreated or beaten up. Or I say that communication is number one, and if you can really communicate your problems to people around you, first your family, second your friends, third your teachers, then your load becomes much lighter. And mental health is very important aspect of all of us. And as I understand, the script of a child develops from 1 to 5 years. But I deny it. It is not true. According to me, you can alter, change, improvise what you have learned. That means you can unlearn few things. You don't have to become ditto identical of what your parents are. You can add to their persona or their good things, and as you go ahead in journey, you can go on adding to your personality. That is the art of learning. So unless you're open in life, you'll not be able to. You should be like a sponge, you know, how a sponge is. Sponge is always ready to absorb, you know, whatever it is in water, ink, absorb. So same way your personality should be like a sponge. You should be open. You should be so keen that what is it good around me, not in terms of only education, but good things, the way people speak, the way people perform, the way people conduct themselves, the way people work hard. So whenever you see somebody, I have even written in my book that if you really want to copy somebody who is the best, because you will only become best. So you're fortunate that you're in the right institute. You're fortunate that you're surrounded by right people. I do not know much about your family background, so I will not speak about that. But irrespective of the challenges you have in life, I only had one mantra in life, which is never give up. And if I could say it so, that Jo Jeeta Wahi Sikandar. And when I say Jo Jeeta Wahi Sikandar, I don't mean by coming first in class or winning a race. It's in your own eyes you have to be successful. In your own performance you have to be successful. And as I narrated just now to Madam Vijayalakshmi, that I suffered from OCD, which is obsessive compulsive disorder. And that happened much later when I quit playing. And what I heard was that it is very difficult to cure it. But I never believed what I heard. I've always had my own belief. I've always had belief in my mind. And I've always made a map, road map for my own self, and I followed it. So I decided that I'm going to cure myself. I didn't have support system because I live alone. And I decided that OCD, of course, as you know, it is a very bad form of anxiety, much severe form of anxiety. Normally, out of 100, I would say 50 to 60% people suffer from anxiety without even knowing about it. Like, you know, when a phone call comes, you quickly want to pick up. It is nothing but anxiety, you know.
That is form of anxiety, but not many people realize it. So when I suffered from anxiety, severe anxiety or OCD, I used to get stuck for hours. Like if I'm sitting here, I could not get up. I had OCD of thoughts, that there is a particular thought and I have to think it in a particular way. So I am not trying to give you an example of OCD to say that, oh my God, I'm so great, I have overcome it. But what I'm trying to say is, nothing is impossible in life. Nothing. Whatever you can think of, mind. Whatever you can map in your mind can become a reality if only you believe in it. What is this building all about? Somebody communicated that we want such kind of building. The architect drew the picture. The workers build it up as per the instructions, and you are seeing it. Same are dreams, same are achievements. You become your own architect in your mind. Draw a map of your dream. Draw outlines of your dream. Sketch it in your mind. And then acquire right resources. Say education, guidance, your own inner strength. And with that, add belief. You believe that this picture that I have in mind is going to take shape in reality one day, and it will happen. There is nothing in life that is impossible. That is what I have seen right from the age of 5 till today. And I will not want to speak much, but just leave on this note that, yeah, I'll see that. Dream and dream. And when you dream, when we go to temple, what do we do? We do this and we ask God. That energy is inside of you. I'm not saying that there is no God. There is supreme energy who is guiding us. But there is energy that each one of you is gifted with. Each one of you who is sitting here or not sitting here has something special, something unique in them. The only difference is that you have to realize that you have that in you. The minute you realize, the minute you decide that you are going to pursue your dream, you are going to work in that direction, things will start happening. Till you yourself mentally put hurdle, ye kaise hoga, mere paas ye nahi hai, mere paas wo nahi hai, mere saath ye anyay ho gaya, mere saath wo anyay ho gaya. Come above it. Make your own platform, stand there. You don't have to go with a kafila. Even if you're alone, it's alright. Even if you have no support system, it's okay. As long as you have your own support. If you don't believe in your own self, who will? Right? So you've got to believe in yourself. You have to believe in your dreams. Pursue your dreams, and whatever your dreams are, it could be small, it could be big. It could be in terms of money, it could be in terms of achievement, it could be in terms of becoming a better human being, whatever it is. But at least have faith. Faith is the word. Faith in your own self, faith in your ability, and make a roadmap from today. That this is what I want to do and this is what I'm going to work at. Thank you so much. And it has been a pleasure being amongst all of you. And I'm really delighted and very thankful. And I think your principal wants to say something. Yeah. Okay. So guys, I have written a book which is called She the Cricketer. It is in Hindi and English. And more than a cricketer. Excuse me. It is journey of a person who dares to dream and fulfills her dream in spite of all the obstacles. And I would say, I'm not saying it as an author, I'm saying it as a person, as an individual human being, that
It is a very inspirational book. So if you get a chance, I think it's going to be in your library also. So please have a look, have a read. And if I can inspire you, even 1% in your life, I'll feel delighted. So this is what it is. It's definitely what it is. And I would love, I love spontaneity, so if any of you wants to ask me anything, I'll be more than happy to answer. Yeah, sure. Hi. Can you give a mic to him? Can you give a mic? Why don't you come forward, beta? Thoda sa aage aajiye. All those people, those who want to participate must come forward. Ma'am, my question is how to handle a failure? How to handle a failure is to dream again. To believe that this is temporary. I have also failed. Right? I was thrown out of the Indian team. But that does not take away the fact that I tried again. Right? So if you stop trying, you'll never succeed. Like I said, run the race. And when failure happens, you might feel low, you might feel depressed. So don't concentrate on what has already happened. You might would have made mistake. So I would not say that ye galat ho gaya. Concentrate on how I can improve. Because obviously, if your performance say, what are you talking about? Like studies or can I ask? Both things, study in modern life and moral life, जो मैं both मतलब अपने जो daily routine में जो life में हम जो चीज़ करना चाहते हैं उसके अंदर भी और studies के अंदर भी हम दोनों चीज़ में fail होते हैं. या तो हम कुछ काम करना चाहेंगे उसमें ही failure, या तो those who student can't study properly वो भी अपनी life में fail होते हैं जी. तो उन दोनों को किस तरीके से हम handle कर सकते हैं? See, first thing is कि आपको balance करना पड़ेगा. जैसे मैं छोटी थी तो मेरे को लोग बहुत मजाक उड़ाते थे मेरा, क्योंकि मैं हिंदी मीडियम से हूँ. तो मैं जहाँ रहने गई थी वहाँ पे मैं इंग्लिश नहीं बोल पाती थी. तो मैंने एक ठेले गाड़ी वाली से सबसे पहली बार मैंने अपने पापा से पूछा कि आपने मेरे को ये हिंदी मीडियम स्कूल में क्यों डाला. तो उन्होंने बोला कि हिंदी इंग्लिश से कुछ नहीं होता, इज़ द इंटेंट ऑफ द पर्सन. तुमने अगर ज़िंदगी में कहीं भी जाना है तो तुम अपनी कोशिश तो करो. उसके बाद मैंने सोचा कि मैं कैसे इंग्लिश मेरे को सीखनी थी, मैंने मन बना लिया था. तो मैं क्लास 8 में थी तो मैंने क्या किया कि मेरे को दिस पता था, इस पता था और टाइम पता था, ठीक है. तो मतलब आता था पर ऐसे बड़े बड़े वर्ड्स नहीं आते थे. तो एक बार मैं 8 क्लास में मैथ्स की एग्ज़ाम दे के आ रही थी तो मैंने सोचा अच्छा मैं जिस कॉलोनी में रहती थी वहाँ पर लड़कियाँ सब डेली कॉलेज सेंट ट्राइफल्स सेंट पॉल्स की थी तो वो तो ऐसे बोलती थी कि आप कॉम्प्लेक्स आ जाए आपको. हालांकि मुझे कभी कॉम्प्लेक्स नहीं हुआ पर फिर भी. सो मैंने वो ठेले गाड़ी वाले को रोका और मैंने बोला भैया. तो बोला हाँ. मैंने कहा व्हाट इज़ द टाइम. वो सेंटेंस मैं अभी तक नहीं भूली हूँ क्योंकि मैंने सोचा ठेले वाले को तो समझ में नहीं आएगा तो मजाक क्या उड़ाएगा मेरा. वो बोला हैं. फिर मैं चली गई खुश होते हुए. बहुत खुश हुई. फिर घर आके मैंने अपनी दीदी को बोला. सो बेसिकली जो भी चीज़ आप करना चाहते हैं उसको आप किसी भी तरह से प्रैक्टिस करिए. क्योंकि अगर आप बैठे रहेंगे पुराना एनालिसिस करते रहेंगे कि मैंने क्या गलत किया, मुझे लगता है क्या गलत किया से क्या कर सकते हैं वो सोचना ज़्यादा पॉजिटिव है, ज़्यादा सकारात्मक है. हेलो मैम. हाय मैम. सपनों के लिए भी कुछ टाइमिंग होती? सॉरी, सपनों के लिए भी कोई टाइमिंग होती है क्या? किसके लिए? सपनों के लिए. नहीं, मैं आपको एक और नई स्टेज से यू कैन टेक आउट योर दिस मास्क. मैं आपको एक और बहुत मतलब इट इज अ वेरी वेरी वैल्यूएबल थिंग व्हिच आई शेयर विद यू एंड आई हैव लर्नड इट आफ्टर इयर्स ऑफ प्रैक्टिस. व्हेन यू से ड्रीम्स, है ना, एक होते हैं कॉन्शियस माइंड से सोचे हुए ड्रीम्स कि आप सोच रहे हैं कि मैं क्लास में फर्स्ट आऊंगा. एक होता है जो अपने आप को आप दिन में फीडबैक देते रहते हैं बोले बिना, राइट. वो होता है वो सब कॉन्शियस माइंड आपका एब्जॉर्व कर लेता है और वही चीज़ें जो मेरे हिसाब से रियलिटी में बदलने लगती है. पर मैं इससे एक से आगे निकल चुकी हूँ. आई बिलीव इन पावर ऑफ विजुलाइजेशन.
विजुलाइजेशन का मतलब ये है कि आप किसी भी जगह पे 2 मिनट बैठें, आप जो चाहते हैं उसके बारे में सोचें, क्या आपको पसंद है, क्या है आपका ड्रीम, आपका देखिए आप अपना ड्रीम बताने से भी कतरा रहे हैं, यही सबसे बड़ा ऑब्स्टिकल है। बेसिकली मैं फोटोग्राफर हूँ। ओके, वेडिंग फोटोग्राफर, मेरे ड्रीम में जो है बेस्ट फोटोग्राफर बनूं। ओके, सो बेस्ट के लिए आपके क्या डेफिनेशन, उसको थॉट को रिफाइन करिए, आपके लिए बेस्ट का क्या मतलब है, मनी, प्लेस, जॉब, अ पर्टिकुलर असाइनमेंट, क्या है आपका ड्रीम? प्लेस और असाइनमेंट। ठीक है, सो यू थिंक अबाउट इट, दो मिनट आप सोने से पहले या दिन में कहीं भी बैठिए और आप आग बंद करके इमेजिन करिए कि वो चीज हो रही है। ठीक है, वो असाइनमेंट जब आपको कोई बोल रहा है कि एक असाइनमेंट तुमको मिल गया, तो उस समय आपको कैसा फील होता है, वो फीलिंग आप अगर होने के पहले फील कर सकते हैं तो वो चीज जरूर होती है। जैसे मैं आपको बताऊं, अभी मैं यहाँ खड़ी होकर बात कर रही हूं, ये चीज मैंने 6 महीने पहले विजुलाइज की हुई है, फील की हुई है, आई एम नॉट जोकिंग, दिस इज अ ट्रुथ। इट कुड बी कि स्टेज मैंने इमेजिन ऐसा नहीं किया था, बट आई ऑलवेज इमेजिन दैट आई विल बी शोइंग माई बुक टू पीपल, आई लिव द फीलिंग कि मुझे कैसा लगेगा जब कोई आके मुझे बोलेगा कि आपकी किताब से मुझे इंस्पिरेशन मिला। सो लर्न टू विजुलाइज एंड फील द जॉय, है ना, आप उसको, हम क्या होता है कि मेरे को ऐसा बनना है ऐसा सोच के खत्म कर देते, बस मेरे साथ ये हो जाए, भगवान मेरे को ये दे देना, खत्म, बाकी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी भगवान पे छोड़ दी। सो पार्ट वन इज द हार्ड वर्क दैट यू डू, पार्ट टू इज दैट यू बिलीव दैट दिस इज गोना हैपन, एंड थर्ड स्टेज इज विजुलाइज वॉट इज गोइंग टू हैपन टू यू, आप उस समय कैसा महसूस करते हैं, दैट फीलिंग, यू नो, सपोज आई टेल यू गॉट द प्रोजेक्ट, शी कम्स एंड टेल यू, आपको कैसा लगेगा? नॉर्मली हम उस फीलिंग को जीना ही नहीं चाहते क्योंकि आपको खुद ही को विश्वास नहीं होता, मैं आपकी नहीं बात कर रही हूँ, मैं किसी की भी बात कर रही हूँ, तो जब आपको खुद ही को विश्वास नहीं है तो यूनिवर्सल एनर्जी को कैसे विश्वास होगा? सो वट एवर फीडबैक यू गिव, यू नो, यूनिवर्सल एनर्जी स्टार्ट्स एब्जॉर्बिंग इट, और वही चीजें आपके साथ होने लगती है, ऐसा मेरे मानना है। वेरी नाइस क्वेश्चन, वेरी नाइस क्वेश्चन। Hello ma'am. Hi. As you talked about having dreams and following it. Yeah. But there are still many people who don't have any dream. So is there something by which we can create our own dream? Of course. It doesn't mean that, see, normally dream, other people relate dreams to achievements, financial achievements or some other achievements. Dream is, your dream could just be to be happy. Your dream could just be to be a good student. Your dream could be, so these are all dreams, right? Like when I was suffering from OCD, my dream was that Bhagwan, peaceful hoke kaisa lagta hoga? That was my dream. Mere ko aur kuch nahi chahiye tha, mujhe bas shanti chahiye thi. So I used to visualize ki jab main theek ho jaungi, jab main aise ho jaungi, to mujhe kaisa lagega? So each to their own. There's success. Success is very individual, you know. Success ka criteria inke liye 10 students ko padhane ka ho sakta hai. Mere liye 10 स्टूडेंट से बात करना हो सकता है, किसी पर्सन के लिए शांति से सो पाना हो सकता है। सो ड्रीम्स आर लाइक दैट, देयर इज नो फिक्स्ड डेफिनेशन ऑफ अ ड्रीम, यू नो, इफ यू जस्ट वांट टू बी अ गुड ह्यूमन बीइंग, दैट्स द बिगेस्ट ड्रीम आई वुड से। सो या, थैंक यू। गुड मॉर्निंग मैम। हाय, यू डांस ना? यस मैम। आउटस्टैंडिंग मैम। आई वाज लाइक, इट वाज नाचते रहे, मेरी बारी नहीं आए तो ज्यादा अच्छा रहेगा, सो एनर्जेटिक, मेरे ऐसे रोंगटे खड़े हो गए थे। रियली नाइस, रियली नाइस। माय क्वेश्चन इज लाइक, ये एज ऐसी है जिसमें हम लोग का लाइक कुछ चीजें जबरदस्ती करनी पड़ती है। yes. अब जैसे मेरे लिए पढ़ाई, ठीक है, मुझे करना एक्टिंग एंड कोरियोग्राफी, लाइक मुझे फिल्म इंडस्ट्री में जाना है, ठीक है, जरूर जाना, बी अ रिबेल लाइक मी, आई वुड से दैट। सो मैम, अब जैसे ये सब चीज है, इसमें हम लोग को अलग प्रेशर मिलता है, लाइक घर वालों से, टीचर एंड काफी चीज का, लाइक एग्जाम प्रेशर। सो उसको मतलब उसको लाइक उससे डाइवर्ट होने के लिए हम क्या करें? सी, आई, मैं जब पढ़ती थी, मुझे याद है मेरी बहन थी, वो टॉपर थी, ठीक है,
तो मेरे को तो टीचर्स ऐसे हैरस करते थे, मैं तो बोलती हूँ कि देखो इसको देखो और तुम ऐसे निकम्मी हो, जैसे जैसे तुम पास होती हो, और मेरे को तो मैं ऐसे सुनती थी, यस यस। पर जैसे मैंने कहा, मेरे मन में जो था मैंने वो ही किया। पर हाँ, ये जरूर है, जैसे मेरे पापा ने कहा था कि स्टडीज आर इम्पोर्टेंट, आई ऑल्सो फील स्टडीज आर वेरी इंपॉर्टेंट। सो पैरेलली आपको बैलेंस करना चाहिए। अगर आप अपना दिन का प्रोग्राम देखें तो आप पाएंगे कि आप 2 घंटे फोन पे बिताते हैं, है ना, 1 घंटा यूट्यूब देखते हैं, फिर आधा घंटा दोस्तों से बात करते हैं। तो समवेयर यू हैव टू कट डाउन ऑन द टाइमिंग, यू हैव टू प्रायोरिटाइज, यू नो, एंड फॉर दैट यू शुड पुट योर पैशन फर्स्ट अलॉन्ग विद स्टडीज। वो दोनों चीजें करने के बाद अगर आपके पास टाइम बचता है, तब आप मटर कश्ती करिए, छप्पन पे जाके कचोरी खाइए, या फोन पे बातें करिए। सो मैं अभी विशाखापट्टनम में एक स्कूल के बच्चों का ग्रुप था, उसकी मम्मी बोल रही थी कि मैं बहुत परेशान हूँ, ये दिन भर बाहर खेलने नहीं जाता है। मैंने कहा आप ही ने उसको टैबलेट दिया है ना, आप उसका टाइम डिसाइड करिए। यू गिव योरसेल्फ रिवॉर्ड्स कि जब मैं ऐसे ऐसे कर लूंगा तो मैं आधा घंटा ये करूंगा, यू नो, यू हैव टू डिसिप्लिन योरसेल्फ। व्हाट आई सी इन ऑल ऑफ यू, हालांकि यू गाइस आर वेरी टैलेंटेड, कि डिसिप्लिन नहीं हो पाता। सो आपको एक चार्ट बनाना चाहिए कि मेरे को ये करना है, फोटोग्राफी करना है, ये करना है। अपना पॉकेट मनी बचा के, अगर जैसे आपके पास हो सकता है आपके पेरेंट्स आपको कैमरा नहीं दिलाना चाहते हो, जैसे मेरे फादर ने बोल दिया था कि तुम कभी बैडमिंटन में चली जाती हो, कभी टीटी में चली जाती हो, हम क्या क्या दिलाएंगे। सो व्हाट आई डिड इज कि मैं पैसे बचाने लगी अपने बैड के लिए, तो वैसे ही आप अपने कैमरे के लिए पैसे बचाइए, है ना। और मेन चीज़ है कि आपको जिस चीज़ का पैशन है उसको प्रैक्टिस तो करेंगे ना आप, वो प्रैक्टिस आप तभी कर पाएंगे जब आपके पास टाइम होगा, और वो टाइम तभी होगा जब आप दूसरी चीजें जो इम्पोर्टेंट नहीं है स्टडीज और आपके पैशन के अलावा, उसको थोड़ा, मैं ये नहीं कह रही हूँ खत्म कर दीजिए, दोस्तों से दोस्ती खत्म कर लीजिए, उसको कट डाउन करना पड़ेगा। अगर आप कट डाउन करेंगे तो आप उसको बहुत ब्यूटीफुली बैलेंस कर सकते हैं। बट मैम जो प्रेशर मिलता है हाँ, उसका क्या करें? सी उसका क्या होता है, मैं बताती हूँ। पेरेंट्स एक्चुअली इनसिक्योर होते हैं, मुझे जो लगता है कि सब पेरेंट्स आर इनसिक्योर, उनको ये लगता है मेरा बच्चा पीछे नहीं रह जाए। और उस जनरेशन के लोग या मेरे पापा या मेरी मम्मी, उनको यही लगता है कि पढ़ाई है तो सब कुछ है, विच इज ट्रू टू ग्रेट एक्सटेंट, विच इज ट्रू टू ग्रेट एक्सटेंट, बट इट इज नॉट दैट वॉट यू आर ड्रीमिंग टूडे। वो उस सपने को देख नहीं पा रहे, तो इसमें उनकी गलती भी नहीं है क्योंकि उन्होंने वो नहीं देखा हुआ, राइट। तो आप जब तक उस मुकाम पे नहीं पहुंचेंगे, उनको ये डर ये इनसिक्योरिटी लगी रहेगी, वो आपको कंटिन्यूस बोलते रहेंगे आई वुड गो टू वन एक्सटेंड मोर एंड विद ड्यू रिस्पेक्ट टू पेरेंट्स। कभी कभी वो नैगिंग की तरह हो जाता है, इतना बोलते ना पीछे पड़ जाते कि ये कर ले वो कर ले। पर जो कृष्ण भगवान का वो था ना, एक मैंने वो उसकी भगवान की फोटो, तो एक आपको सूरज की तरह वो, तो उससे अपने आप को ब्लॉक कर लो। तो जिसको जो बोलना है बोले, उसमें से जो आपके काम का है ठीक है उसको एब्जॉर्ब कीजिए। जैसे वो गलत नहीं बोल रहे हैं जब आपको कहते हैं पढ़ने के लिए, वो जहाँ आपके सपनों की बारी आती है, उनको लगता होगा ये फोटोग्राफ बनेगा क्या करेगा जिंदगी में। दिस इज वरी ऑफ ईच एंड एवरी पेरेंट, लेट मी टेल यू दैट। एक IIM होगा, एक IIT वाला होगा, कोई भी होगा, उसके पेरेंट्स को भी यही डर सताता है। तो वो गलत नहीं है, पेरेंट्स गलत नहीं है, पर यही मैं कह रही हूँ, इसी स्टेज पे आपको खुद पे और अपने सपनों पे विश्वास नहीं छोड़ना है, ठीक है। और जब आप वहां पहुंच जाएंगे उस जगह पे, तो सबसे ज्यादा खुशी आपके पेरेंट्स को ही होगी, है ना, राइट। गुड मॉर्निंग। हाय मैम, मैं कहना चाहता हूँ कि गांव से अगर कोई लड़का होता है हाँ, वो क्रिकेट खेलने के लिए उसकी ड्रीम हो जाती है जी, लेकिन वो क्या क्या होता है कि गांव में खराब माहौल होता है जी, क्रिकेट खेलने वाले को आवारा कहते हैं, और वो सोच चेंज करने के लिए क्या कर सकते हैं? नहीं, उनकी सोच क्यों बदलनी है हमको, उनको जो सोचना है सोचने दो। मैं उनके माँ बाप भी आगे ही मिलते हूँ, भेजते ही हूँ, आगे भेज नहीं पाते। नहीं, मैं इस बात से पूरी तरह मैं समझ सकती हूँ आपको कैसा लगता होगा, मतलब बातें करना एक चीज़ है, आपको बहुत बुरा लगता होगा, आपका पैशन है, आप खेलना चाहते होंगे, पर अब जैसे आप यहाँ पे हैं, है ना, आप अपनी बात कर रहे हैं या किसी और की बात कर रहे हैं? नहीं मैम, सबकी बात कर रहा हूँ मैं, गाँव में काफ़ी लड़कों की यही ड्रीम रहती है, लेकिन वो इस कारण जा ही नहीं सकते हैं आगे। नहीं, वो जा नहीं सकते हैं, पर खुद आप लोग, मैं तो जहाँ देखती हूँ, मैं ट्रेन से जाती हूँ, तो मैं तो देखती हूँ गाँव गाँव में बैट और बॉल लेके सब गली और उसमें खेलते रहते हैं। खेलते हैं, लेकिन उन लड़कों को लोग आवारा करते हैं, गांव के लोग,
मैं वही कह रही हूँ कि एक कान से सुनिए और दूसरे से निकाल दीजिए जो भी दूसरे कहते हैं, स्पेशली नेगेटिव टॉक्स, ठीक है? उसको आपको बहरे हो जाना बोलते हैं ना, जिसको बहरे हो जाएंगे, उस पर ध्यान ही मत दीजिए। पर मैं माँ बाप को क्या करें, माँ बाप उनको सर से उठा के बोलिए हाँ जी और फिर बैट उठाइए और बाहर जाके प्रैक्टिस करिए। कहाँ गया था, किताब लेके गया था, तो उनको बोलना बस किताब लेके ये कि यहाँ पे था, किताब लेके आया था मैं, इससे किताब लेने आ गया। कैमरा थोड़ी पिक कर सकते हैं आपके पीछे। तो देखिए वही बात है, अगेन कमिंग बैक टू द सेम थिंग कि हमको ऑब्स्टिकल्स को रीजन नहीं बताना है, अपने बनाना है, अपने ड्रीम्स को डेवलप नहीं करने के लिए। ऑब्स्टिकल्स तो आएंगे, जैसा मैं बार बार कहती हूँ, मेरे को भी बहुत ऑब्स्टिकल्स आए थे, वैसे ही आपको भी आएंगे, कभी दोस्तों के रूप में भी आएंगे, कभी दोस्त भी आपका मजाक उड़ा सकते हैं, ऐसी बात नहीं है। कभी हो सकता है कुछ लोग जो आपकी बातें नहीं समझते हैं आपका मजाक उड़ा सकते हैं, तो आपको किसकी साइड रहना है? आप खुद ही अगर उनकी टीम में शामिल हो गए क्रिटिक्स की, सो कॉल्ड क्रिटिक्स, मैं ये नहीं चाहती हूँ, आप बोल रही हूँ कि आपका बुरा चाहते हैं, तो आपका पाला ही खाली हो गया, कोई बचा ही नहीं, तो आप फिर खत्म है। कम से कम खुद के साथ तो रहिए, खुद के साथ तो खड़े रहिए, अपने खुद के सपनों में तो विश्वास करिए, अगर आप ही नहीं करेंगे तो कौन करेगा, राइट? एनीबडी एल्स? यस, गुड मॉर्निंग मैम, सॉरी, या गुड मॉर्निंग मैम, हाय हाय मैम, आई हैव अ क्वेश्चन। या अभी आपने बोला था कि फेलियर को कर करने के लिए हमें ट्राई करना चाहिए अगेन, यस, बट मेरी एक फ्रेंड है, मतलब वो मेरे साथ ही थी, वो 12th में, मतलब वो पढ़ती थी, हमेशा पढ़ती ही रहती थी, उसको मैं जितनी बार देखती थी उतनी बार पढ़ती रहती थी, फिर भी वो फेल हो गई। अब देखो ये आपने देखा था कि किताब सीधी थी या उल्टी थी? नहीं, मतलब वो ट्राई करती नहीं, मैं ऐसा करती थी इसलिए मेरे को 5 बजे ग्राउंड पे जाना होता था, मेरे पापा बोलते थे पढ़ोगे नहीं तो जाना नहीं मिलेगा, तो मैं 4 बजे उठ के ऐसे बुक लेके और बैठ जाती थी और ऐसे ऐसे सोचती रहती, जैसे ही वो आते थे ऐसे करने लगती, तो ये पता नहीं है ना कि वो क्या करती थी। आप कह रहे हैं कि वो पढ़ती थी, मैं मना नहीं कर रही हूँ, मैं क्वेश्चन भी नहीं कर रही हूँ, पर ये बोलना बहुत मुश्किल है किसी के लिए कि वो क्यों फेल हो गई। ओके, थैंक यू मैम। गुड मॉर्निंग मैम, जैसे कि आपने कहा था कि हमें कभी एनालिसिस नहीं होता कि हमें एंग्जायटी है, तो हमें उससे ओवरकम कैसे करना चाहिए? सबसे पहले वेरी गुड क्वेश्चन, सबसे पहले यू हैव टू डू डीप ब्रीदिंग, द बेसिक डीप ब्रीथ। जब भी आप सिचुएशन में हो, एग्जाम के पहले हो, होता है या कोई सिचुएशन होती है घर में, परिवार में या किसी के साथ, जिसके कारण कुछ ट्रिगर हो जाता है लाइफ में, राइट, या फॉर नो रीजंस आल्सो होता है, सो माइंड में जो केमिकल है वो आपके सोचने की, समझने की, डे टू डे थिंग्स में, एनवायरनमेंट से डील करने की क्षमता को बैलेंस करते हैं। तो जब ये केमिकल दिमाग में कम या ज़्यादा हो जाता है किसी भी कारण से, सो यू स्टार्ट फीलिंग एंशियस और डिप्रेस्ड, राइट? सो अगर वो चीज़ आपके साथ हो रही है तो वो जो कमी या ज़्यादा है उसको बैलेंस करने के लिए हम मेडिसिन खाते हैं। एक बार जब वो बैलेंस हो जाता है तो आप फिर से जैसे थे वैसे महसूस करने लगते हैं, और थोड़ी बहुत एंग्जाइटी तो अच्छी है। जैसे मैं बैटिंग करने जाती थी तो मुझे एंशियस लगता था, आई एम श्योर उन्मेखा को भी लगता होगा कि यार कोई बॉल नहीं छूट जाए, इट इज हेल्दी, लिटिल बिट ऑफ एंग्जाइटी इज हेल्दी, बट बहुत ज्यादा अगर हो रहा है देन मेक श्योर दैट यू टेक केयर ऑफ योर सेल्फ एंड टॉक अबाउट इट। मैम, मेरा सिर्फ एक इतना सा क्वेश्चन है कि एक बार हम रिबेल बन गए, एक बार वी हैव सेट ऑन दैट पाथ एंड वी आर गोइंग टुवर्ड्स इट, यस, हाउ टू स्टे ऑन दैट पाथ? फोकस, बिलीव, दैट्स इट। समटाइम्स थिंग्स लाइक यू नो डिस्ट्रैक्टिव थिंग्स हैपन, लाइक व्हाट? डिस्ट्रैक्टिव एंड डिस्ट्रक्टिव, लाइक व्हाट? लाइक you lose the support of your parents, sometimes you lose people. I lost my parent. Yeah. You lost the support, I lost my parent. So, it's all right. Or? Yeah, I lost my grandmother. Okay, I lost my grandfather. Yeah. So, that is the thing. No, generally, I'm telling her, ki, matlab, I'm trying to give an example. Yeah. Or? So, how to cope up with that as well as go in the path
path that you want to, you know, have set in your mind. See, I'll go step further कि जो आपने यहाँ से opposition होता है वो तो एक चीज़ है, जो काम आप कर रहे हैं उसमें भी आपको competition मिलेगा. ये नहीं है कि वहाँ पे कोई platter में रख के वो चीज़ आपके लिए बैठा हुआ है. Say you want to become an ace photographer, you want to become an ace dancer or whatever. So there also you'll have competition. So I would say the basic is that mentally mold yourself, be prepared for such challenges. And rather than wasting your, normally what happens, we end up fighting with our parents because बाहर वालों से हम लड़ नहीं सकते. तो घर में लड़ाई झगड़ा कर लिया और दो चार चीजें ऊपर नीचे बोल दी, उसकी जगह आप काम रही है उनको अपनी तरफ से कन्विंस करने की कोशिश कीजिए. अगर वो कन्विंस नहीं होते हैं तो कोई बात नहीं. लाइक आई सेड रिपीटेडली, कोई भी आपके ड्रीम में विश्वास नहीं करे कोई बात नहीं, आपको खुद को उस पर विश्वास करते रहना. और आई इंट्रोड्यूस यू टू अनदर थिंग दैट वेन यू गो आउट, बिकॉज इंदौर इज अ वेरी डिसप्लेस एंड पीपल आर एक्सट्रीमली सिंपल एंड नाइस एंड यू नो वेरी नाइस एंड वेरी व्हाट यू से वल्नरेबल एट टाइम्स. सो आपको बहुत जरूरी है कि आप मेंटली टफ बने, क्योंकि जरूरी नहीं है आपका नेक्स्ट असाइनमेंट इंदौर में होगा. यू हैव टू गो आउट, यू हैव टू मीट स्ट्रेंजर्स, यू विल मीट कॉम्पिटिटर्स, देयर विल बी फ्यू जो आपसे आगे निकलना चाहते हैं. तो ये सब चीज़ों को कोप करने के लिए आपको खुद को न केवल प्रिपेयर करना होगा, आपको फोकस भी रहना होगा कि मैं क्या करने यहाँ आई हूँ. अगर आप उन पर ध्यान देके अपना फोकस ही भूल जाएंगे तो यू विल बी आउट ऑफ द रेस, राइट? सो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. Anybody else? सब थक गए, मैं नहीं थकी हूँ. So thank you so much students first of all, and thank you my very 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 dear respected Dr. Vijayalakshmi and Dr. Again, I'll call her Urjita, but she'll hate me, so Unmekha. And honorable, I keep forgetting names. So Kartik Shastri, sir. Shastri ji. And each one of you. Yes. So, I like I said that, apna mantra khud decide kijiye, apna dream khud sawariye, apne sketches khud banaiye, usme rang bhi khud ke bhariye, aur उस तस्वीर को एक दिन आप रियलिटी में बदलते हुए देख लेंगे. दिस इज माय प्रॉमिस.